नमस्कार, आप देख रहे हैं देश की आवाज। आपके साथ मैं हूं प्रत्युष खरे। इस वक्त मौजूद हूं मैं दिल्ली के दिल कनॉट प्लेस में। यह आपका प्रोग्राम है, आपका मंच है। यहां पर किसी पार्टी का नेता या प्रवक्ता नहीं है, यहां पर सिर्फ हम और आप हैं। और यह ऐसा कार्यक्रम है जिसमें किसी भी मुद्दे पर सीधे राय आती है, क्विक कमेंट आता है, वो भी जनता का, पब्लिक का, जनता जनार्दन का। क्योंकि लोकतंत्र में सबसे बड़ी शक्ति है जनता और जनता की आवाज। और यही हमारे कार्यक्रम का मकसद है देश की आवाज का, कि लोगों की आवाज सरकार तक पहुंचे, देश के कोने कोने तक पहुंचे। और ये लोग जाने, देश जाने कि किसी मुद्दे पर नेताओं से अलग, पॉलिटिकल पार्टियों से अलग जनता क्या सोचती है, उनकी राय क्या है। आज हम बात करेंगे दो तीन बड़े मुद्दों पर। सबसे बड़ी खबर यह है जिसको लेकर पूरे देश में सियासी बहस छिड़ी हुई है, खलबली मची हुई है। केंद्र सरकार का वो आदेश जिसमें 10 प्रमुख सुरक्षा एजेंसियों को यह आदेश जारी किया गया है कि वो किसी भी कंप्यूटर के डेटा को खंगाल सकती है, यानी कि हमारे, आपके, किसी कंपनी या संस्था के कंप्यूटर डेटा को वो खंगाल सकती है। क्या हम बातचीत कर रहे हैं, क्या पिक्चर हमने उसमें रखा है, क्या वीडियोस है, ये सारी चीजें वो खंगाल सकती है। विपक्ष कह रहा है कि ये तो सीधे साफ निष्ठा का हनन है, निष्ठा के अधिकार का हनन है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने ट्वीट किया है और ये कहा है कि ये तो एक पुलिस स्टेट बनाने की तैयारी चल रही है। दरअसल में तानाशाह घबराए हुए हैं, इस वजह से इस तरह के फैसले ले रहे हैं। इस पर एक छोटी सी रिपोर्ट देखिए कि केंद्र सरकार का यह आदेश क्या है और इससे किस तरह की खलबली मची हुई है और क्या क्या सवाल उठ रहे हैं। उसके बाद सीधे यहां पर लोगों की राय देंगे। राइट टू प्रिवेसी जो वो आपका फंडामेंटल राइट है, ये उसको सीधी चोट पहुंचाता है। ये सरकार पूरी तरह से तानाशाही के रास्ते पर चलने लगी है। उसके कानून जब आनंद शर्मा जी मंत्री थे तो 2009 में यूपीए सरकार ने बनाए कि कौन सी एजेंसीज होंगी जिनको ऑथराइज किया जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय की मर्यादाओं और ऑब्जर्वेशन को ये तार-तार करता है। ये खुलम खुला सीधा हमला है निजता के अधिकार पर। 20 दिसंबर को वही ऑर्डर रिपीट हुआ है जो 2009 से आपकी सरकार के समय से आज तक चला है। अगर आप देश के किसी भी कोने में बैठकर बंद कमरे में अपने कंप्यूटर पर कोई काम कर रहे हैं, कोई मैसेज भेज रहे हैं, कोई दस्तावेज मेल कर रहे हैं, कोई डेटा सेव कर रहे हैं, कोई वीडियो देख रहे हैं, किसी से पर्सनल चैट कर रहे हैं, अपनी निजी फोटोग्राफ्स डाल रहे हैं, हर चीज पर सरकार की नजर है। सरकार जब चाहे, जहां चाहे आपके कंप्यूटर की हर एक चीज खंगाल सकती है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने हैरान करने वाला कदम उठाते हुए 10 केंद्रीय एजेंसियों को देश में चल रहे किसी भी कंप्यूटर में सेंधमारी कर जासूसी करने की इजाजत दे दी है। गृह मंत्रालय के आदेश के मुताबिक देश की ये सुरक्षा एजेंसियां किसी भी व्यक्ति के कंप्यूटर में जनरेट, ट्रांसमिट, रिसीव और स्टोर किए गए किसी दस्तावेज को देख सकती हैं। गृह मंत्रालय के आदेश के मुताबिक इंटेलिजेंस ब्यूरो, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, प्रवर्तन निदेशालय, सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्ट टैक्स, डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस, सीबीआई, एनआईए, कैबिनेट सेक्रेटरीट, डायरेक्टरेट ऑफ सिग्नल इंटेलिजेंस और दिल्ली के पुलिस कमिश्नर को देश में चलने वाले सभी कंप्यूटर की जासूसी का अधिकार दिया गया है। जासूसी मामले पर वित्त मंत्री अरुण जेटली ने राज्यसभा में बयान दिया। जेटली ने कहा कि विपक्ष इस मामले को मुद्दा बनाकर देश की सुरक्षा से खिलवाड़ कर रहा है। जो राइट टू प्रिवेसी है, निजता का अधिकार है, वो मूल अधिकार है, फंडामेंटल राइट है। देश की 9 एजेंसीज को और दिल्ली पुलिस को एक स्वीपिंग पावर दे दी गई है एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से कि वो किसी का भी हर जानकारी, हर टेलीफोन, हर कंप्यूटर उसको इंटरसेप्ट करे, उसको मॉनिटर करे। कृपया अपनी बात संक्षिप्त में रखिए। एक मिनट, ये भारत को पुलिस स्टेट बन जाएगी, ये स्वीकार्य नहीं है। जब आनंद शर्मा जी मंत्री थे तो 2009 में यूपीए सरकार ने बनाए कि कौन सी एजेंसीज होंगी जिनको ऑथराइज किया जाएगा। ये 2009 में कानून बने, उसकी रूल्स बने और उस रूल्स के तहत फ्रॉम टाइम टू टाइम वही एजेंसीज हैं, आईबी, सीबीआई, नारकोटिक एजेंसी, डीआरआई इत्यादि, जो नोटिफाई हो जाती हैं कि कोई भी व्यक्ति नहीं कर सकता, किसी भी फोन या कंप्यूटर इंस्ट्रूमेंट को नहीं कर सकता जिसका संबंध नेशनल सिक्योरिटी, पब्लिक ऑर्डर, इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया के साथ खिलवाड़ या खतरे का है, तो ये ऑथराइज एजेंसीज हैं। तो तब से लेकर जब से एक्ट बना
These orders of authorization are repeated from time to time. 20 दिसंबर को वही ऑर्डर रिपीट हुआ है जो 2009 से आपकी सरकार के समय से आज तक चला आ रहा है। केंद्र सरकार के इस फैसले का विपक्ष जबरदस्त विरोध कर रहा है। विपक्ष का कहना है कि ये लोगों की निष्ठा पर हमला है। जब तक कोई आपराधिक मामला ना हो तब तक किसी को अधिकार इस तरह का नहीं होना चाहिए। ये खुलम खुला सीधा हमला है निजता के अधिकार पर। जो आदेश कल गृह मंत्रालय ने किया वो बहुत ही खतरनाक है और ये सरकार पूरी तरह से तानाशाही के रास्ते पर चलने लगी है। आपको एक इस प्रकार के खतरनाक रास्ते पे ले जाया जा रहा है जहां जो आप सोचेंगे सोच भी नहीं पाएंगे, जो लिखना चाहते हैं लिख नहीं पाएंगे, और सर्वोच्च न्यायालय की मर्यादाओं और ऑब्जर्वेशन को ये तार तार करता है। ये 2.5 लोगों की सिंडिकेट न जाने कौन से और फैसले लेगी। गृह मंत्रालय ने यह अधिकार आईटी एक्ट की धारा 69 के तहत दिया है। इस धारा के मुताबिक अगर केंद्र सरकार को यह लगता है कि देश की सुरक्षा, अखंडता या फिर किसी देश के साथ मित्रतापूर्ण रिश्ता बनाए रखने या फिर अपराध रोकने के लिए किसी डेटा की जांच की जरूरत है तो वो संबंधित एजेंसी को इसके लिए निर्देश जारी कर सकती है। अब सुनिए कंप्यूटर के जरिए जासूसी होती कैसे है। फेसबुक, गूगल और माइक्रोसॉफ्ट जैसी बड़ी कंपनियों के पास आपकी अलग अलग जानकारी होती है। सारी जानकारी को कंपनी का हर सदस्य नहीं देख सकता। उनके पास आपकी नियमित जानकारी ही है, वो आपके मैसेज नहीं खोल सकते। लेकिन जब खुफिया एजेंसी के पास आपके कंप्यूटर पर चल रहे माइक्रोसॉफ्ट प्रोसेसर से लेकर आपके गूगल, फेसबुक और दूसरे अहम अकाउंट्स की जानकारी होती है तो वो एजेंसी आपके कंप्यूटर का कोई भी डेटा देख सकती है। वो जब चाहे आपके कंप्यूटर को अपने कंप्यूटर से जोड़कर आपकी हर हरकत का पता कर सकते हैं। डार्क वेब और डीप वेब पर बहुत सारी सूचनाएं आजकल इलीगल तरीके से प्रोसीड की जाती हैं, जैसे कि अगर आपको वेपन्स परचेज करने हैं, आपको ड्रग्स खरीदनी है, तो बड़ी डील्स हमेशा डार्क वेब, डीप वेब पे होती है और सामान्यतः वो वेबसाइट्स वीपीएन या प्रॉक्सी के थ्रू एक्सेस की जाती है जिनकी जानकारी पुलिस को उपलब्ध नहीं हो पाती है। केंद्रीय गृह मंत्रालय की जो ये अनुमति सुरक्षा एजेंसियों को दी गई है, इसके बाद अगर कोई भी व्यक्ति प्रॉक्सी या वीपीएन की सहायता से किसी दूसरी वेबसाइट या फिर डार्क वेब, डीप वेब को एक्सेस करने की कोशिश करता है, उस केस में पुलिस या फिर सुरक्षा एजेंसियां उनको पूरी तरह से मॉनिटर कर सकती हैं और उनके द्वारा भेजी गई जानकारियों को पढ़ सकते हैं। जब विपक्ष के गृह मंत्रालय के नोटिफिकेशन के मुताबिक सभी सब्सक्राइबर, सर्विस प्रोवाइडर या कंप्यूटर रिसोर्स से जुड़े व्यक्तियों को जरूरत पड़ने पर जांच एजेंसियों का सहयोग करना पड़ेगा। ऐसा नहीं करने पर 7 साल की सजा और जुर्माना लग सकता है। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 24। तो चलिए जल्दी से इस मुद्दे पर लोगों की राय ले लेते हैं। केंद्र सरकार कह रही है कि सुरक्षा के लिहाज से ये अहम है, जबकि विपक्ष कह रहा है कि ये तो निजता के अधिकार का उल्लंघन है। ऐसा मेरे अपने पर्सनल विचार है। हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशनल फंडामेंटल ड्यूटीज़ को मानता है। आर्टिकल 51A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में, चाहे वो सरकार है, चाहे वो जुडिशरी है या चाहे वो एग्जीक्यूटिव है या कोई भी गवर्नमेंट है, कोई भी पार्टी है, वो फंडामेंटल ड्यूटीज़ के हिसाब से ही किसी चीज़ को प्रिवेल कर सकती है। तो मेरे अपना पर्सनल व्यू है, अगर प्राइवेसी को हनन किया जाता है तो वो हमारी फंडामेंटल जो सरकार है वो अपनी फंडामेंटल ड्यूटीज़ नहीं निभा रही है। अच्छा, आपकी राय कि फंडामेंटल ड्यूटीज सरकार नहीं निभा रही है, आप क्या सोचते हैं? मुझे लगता है सरकार शुरुआत से ही कोई ना कोई नया रुख अपना रही थी, जैसे जीएसटी हो गया, नोटबंदी हो गया, और कहीं ना कहीं 3 राज्यों में हार के बाद वो एक नया रुख अपनाना चाहती है, लोगों की राय जानना चाहती है और कहीं ना कहीं लोगों की प्राइवेसी उनके लिए काफ़ी मैटर करती है इस मामले में। चुनावी हार के बाद, ये चुनावी हार की बात कह रहे हैं, विपक्ष की यही कह रहा है कि 3 चुनावी हार से वो घबरा गए हैं। राहुल गांधी ने कहा कि तानाशाह घबराया हुआ है, इसलिए ऐसे फैसला। बिल्कुल तानाशाह सर बिल्कुल घबराया हुआ है सर। शुरुआत से जिस तरह से इन्होंने तानाशाही तरीके से नोटबंदी का फैसला लिया, फिर उसके बाद बिना किसी बैठक के, बिना संसद में किसी बहस के, बिना सबके सहमति के उन्होंने जीएसटी का फैसला लिया, ये पूरी तरह से सर तानाशाही के अलावा कुछ नहीं है। सरकार कह रही है कि भाई हमने कुछ नया नहीं किया। 2009 में पूरी कर लेते हैं, पूरी कर लेते हैं। तब आप ही ने नियम बनाए थे सर। नियम तो था सर, लेकिन जो जीएसटी की बात कर रहे हैं आप ना नहीं, ये
प्राइवेसी अगर जरूरत पड़ेगी तो हम आपकी डेटा खंगाल सकते हैं। हाँ सर, जरूरत पड़ने पे वो डेटा खंगालें, इसमें कोई दिक्कत नहीं। पर उनके पास बाई कोर्ट का परमिशन होना चाहिए। ऐसे थोड़ो कि हम सर मैं अपना फोन ले रखा हूँ, उनके पास हैकर्स हैं, वो हमारा फोन हैक कर लिए, इसमें हमारा पूरा डाटा, हमारे सर सबकी प्राइवेट चीजें होती हैं। ऐसा लगता है, मतलब ऐसा लगता है आप लोगों को कि क्या ये मिसयूज भी हो सकता है क्या इस राइट का? बिल्कुल स्वाभाविक है, मिसयूज है। आदमी की पर्सनल व्यक्तिगत लाइफ में नहीं घुसना चाहिए किसी को, गवर्नमेंट को तो बिल्कुल ही नहीं, कायदे से पॉलिटिक्स को तो किसी भी, मेरे हिसाब से जो सरकारी संस्थाएं इनके बीच में बिल्कुल नहीं पड़ना चाहिए। अच्छा जी, सरकारी इस काम में नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन अगर लग रहा है कि सिक्योरिटी के लिहाज से ये जरूरी है तो क्या ऐसा नहीं होना चाहिए क्या? सर प्राइवेसी भी कोई चीज़ होती है हम लोगों के लिए। अगर मोबाइल में हम लोग पैटर्न लगाते हैं, पासवर्ड लगाते हैं, किस लिए लगाते हैं? कि कोई उसको देख ना सके डेटा। तो प्राइवेसी इसीलिए हम लोग लगाते हैं कि कोई भी पासवर्ड, हमारा डेटा लीक ना हो, कि इन केस हमको कोई आने वाले टाइम में दिक्कत ना हो। तो इसलिए अगर गवर्नमेंट को अगर ये चीज़ करे तो कोर्ट का ऑर्डर चाहिए उनको, कोर्ट के ऑर्डर के थ्रू वो करे तो बिल्कुल सही है। लेकिन ऐसे ही अगर किसी का भी डेटा लीक हो गया तो उसके लिए दिक्कत हो जाएगी। अब सबकी पर्सनल चीज होती है सर, कोई भी पिक्स होती है, कोई भी डेटा ऐसा होता है कि आप किसी से शेयर नहीं कर सकते। लेकिन कल को सुरक्षा एजेंसियां ये कहेंगी कि हमें ऐसा शक था कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो रहा है, इसलिए हमें मॉनिटर करना पड़ा, हमें निगरानी रखनी पड़ी। फंडामेंटली राइट है प्राइवेसी, ये कोर्ट भी मानता है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन राइट भी है। इसमें कोई बिल्कुल समझौता नहीं होना चाहिए। यानी कि आप ये कह रहे हैं कि जो सरकार का ये आदेश है सही नहीं है? बिल्कुल नहीं। हर आदमी से इजाजत होनी चाहिए कि उसके बारे में क्या हो रहा है, क्या नहीं होना चाहिए। सरकार है, इसका मतलब ये थोड़ी नहीं कि मतलब आप राजा हो गए हो, भगवान थोड़े ही नहीं है कि जो मर्जी आएंगे करेंगे। लोगों की राय है जो कि कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए। हर इंसान की अपनी प्राइवेसी होती है, अपनी निजता होती है, और उसके अंदर दखल देने का किसी को भी हक नहीं है, चाहे वो सरकार हो या फिर सुरक्षा एजेंसियां ही क्यों ना हो। एक छोटे से ब्रेक के लिए आप रुक रहे हैं, ब्रेक के बाद फौरन लौटेंगे। आप देखते रहिए देश की आवाज।